डॉक्टर विश्वरूप जी कई बार बताए हैं, गले में कोई भी प्रॉब्लम हो ना, खांसी गले की प्रॉब्लम में आती है। अगर गले में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप इसको खाएं। हड्डी बढ़ गई है तो हड्डी बढ़ गई है तो उसको ऑपरेशन करना पड़ेगा। तो नाक बहने के वजह से यहाँ पे घर्षण होता है या फिर और भी कुछ होता है, तो उसके वजह से वो सूज जाते हैं। तो अमृत धारा को यहाँ पर आपको लगाना है, नाक पे यहाँ पे लगाना है, इधर इधर भी लगा सकते हैं। नॉर्मल जो मौसमी खांसी होते हैं ना, वो तो इससे ठीक हो ही जाएंगे, और काली खांसी हो तो वो भी ठीक होते हैं। आपके घर में ही मौजूद है। 1 गिलास पानी में आपको आधा चम्मच से कम थोड़ा सा पीस कर पाउडर बना लेना है। ये मिक्स कर दिया। अब इसको नॉर्मल जब इतना गुनगुना पानी होने तक इसको रहने देना है। इसको मैं अक्सरियत इस्तेमाल करता हूँ, अभी ठंडी का मौसम है। ये इसको भी 5 मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे। इसमें तो मतलब खूब गर्म पानी हो और इसको रख देना है मिलाकर, चम्मच आधा चम्मच से भी कम। नाक बहना और नाक जाम हो जाना और इधर सर में दर्द रहना, थोड़ी सी धूल मिट्टी नहीं लगी कि एलर्जी हो गई, जितना धीरे धीरे आप पिएंगे उतना अच्छा ये काम करेगा। ये छेद जो होते हैं नाक के, ये कम हो जाते हैं या फिर बंद हो जाते हैं, इस वजह से सांस लेने में दिक्कत होती है। तो सिप सिप करके चाय की तरह एकदम धीरे धीरे पीना है। रात में पीकर इसको सो जाना है ना। पहले दिन जब लेंगे और सुबह उठेंगे ना, तो आपकी खांसी एकदम ना के बराबर रहेगी। तो ये आपकी खांसी को ख़त्म कर सकता है। इसको खाइए और इसको पीजिए, सिप सिप करके पीजिए। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करते हैं अच्छे से होंगे, सुरक्षित होंगे और अपने अपनों का ख्याल रखते होंगे इस साजिशों के दौर में। देखिए, ठंडी का मौसम है और ठंडी के मौसम में कुछ हो ना हो, सर्दी जुकाम खांसी तो होते ही हैं सबको। तो मैं जो इस्तेमाल करता हूँ वही सोचता हूँ कि आप लोगों को भी बता दूँ। मैं कुछ इस्तेमाल नहीं करता ज़्यादा। और खांसी देखिए होता कैसे है, ठंडी हवा लगने से, कान में गले में ठंडी हवा लगने से चेस्ट ठंडा हो जाए, या फिर कफ की मात्रा ठंड के समय में बढ़ जाती है शरीर में, तो खांसी इन सब चीज़ों से भी होने लगती है। तो खांसी की कई वजह हैं। टॉन्सिल भी बढ़ जाता है बहुत लोगों को, तो खांसी होने लगती है। सूखी हुई खांसी भी होती है, कफ वाली भी खांसी होती है। तो मैं आज जो बताने जा रहा हूँ एकदम नॉर्मल और सरल, और जो खांसी को ठीक कर देती है। नॉर्मल जो मौसमी खांसी होते हैं ना, वो तो इससे ठीक हो ही जाएंगे। और बाकी किसी को ज़्यादा दिन की समस्या हो और काली खांसी हो तो वो भी ठीक होते हैं, लेकिन उसके लिए और भी बहुत कुछ करना पड़ता है। तो ठीक तो सभी होते हैं। मेरी माँ को हुआ था पिछले साल, बहुत ज़्यादा खांसी हुई थी। 1 महीना खांस रही थी और पूरी ठंडी लगभग खांसी थी। तो ठंडी के जनवरी में मुझे कुछ ऐसा ट्रीटमेंट मिला जिससे वो भी ठीक हो गई। तो आज इस पे बात नहीं करेंगे। आज नॉर्मल खांसी जो मौसम का खांसी होता है उस पे बात करेंगे। बाकी उस पर भी कभी वीडियो बना देंगे जिनको पुरानी खांसी हुई हो और ना ठीक होती हो। तो आज नॉर्मल खांसी पे बात करते हैं। देखिए, आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपके घर में ही मौजूद है। 1 गिलास पानी में आपको आधा चम्मच से कम थोड़ा सा, 1/4 ले लीजिए, 1/4 से थोड़ा ज़्यादा ले सकते हैं। हल्दी लेनी है आपको, हल्दी लेनी है, हल्दी पाउडर। और हल्दी खड़ा हल्दी होना चाहिए और उसको पीस कर पाउडर बनाइएगा। पैकेट वाला हल्दी नहीं चलेगा, क्योंकि पैकेट वाला का पता नहीं क्या रहता है, उसमें क्या नहीं रहता, कितने दिन का पैक है उसका हम नहीं जानते। ठीक, आपको साबुत हल्दी लेना है और उसको पीस कर पाउडर बना लेना है। और पाउडर बनाकर 1 गिलास गर्म पानी लेना है, खूब गर्म पानी लेना है। और खूब खूब गर्म पानी में ये देखिए, ये आधा चम्मच हल्दी लेनी है। आधा चम्मच से थोड़ा सा कम ही है, 1/4 है लगभग, इतना हल्दी लेना है। और आपको खूब गर्म पानी होनी चाहिए, गर्म पानी होनी चाहिए, और इसमें आपको मिक्स कर देनी है। ठीक, ये मिक्स कर दिया। अब इसको नॉर्मल जब इतना गुनगुना पानी होने तक इसको रहने देना है। मतलब जितना पानी गर्म आप पी सकते हैं उतना इसको होने देना है। इसको मैं अक्सरियत इस्तेमाल करता हूँ। अभी ठंडी का मौसम है, खांसी तो होती है, हमको भी होती है।
तो हम अभी इसको अभी 5 मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे इसमें, और इसको इस तरह से हिलाकर ढककर चाहे कैसे भी छोड़ देंगे। मतलब कहने का मतलब खूब गर्म पानी हो और इसको रख देना है मिलाकर, चम्मच आधा चम्मच से भी कम। और जब पीने लायक गर्म बचे ये, तब इसको सिप सिप करके चाय की तरह एकदम धीरे धीरे पीना है। ये एक गिलास ख़त्म करने में लगभग 10 से 15 मिनट लगने चाहिए। जितना धीरे धीरे आप पिएंगे उतना अच्छा ये काम करेगा, समझे। जल्दी जल्दी पिएंगे, जल्दी जल्दी फ्लश आउट हो जाएगा, शरीर में रुकेगा नहीं। तो इसलिए धीरे धीरे पीना है, और धीरे धीरे पिएंगे तो इसका असर बहुत अच्छा देखने को आपको मिलेगा। ठीक है, मैं अक्सरियत इस्तेमाल करता हूँ। और एलर्जी के भी समस्याएं बहुत होती हैं आज के ये ठंडी के मौसम में। नाक बहना और नाक जाम हो जाना, और इधर सर में दर्द रहना, थोड़ी सी धूल मिट्टी नहीं लगी कि एलर्जी हो गई। तो इसका भी बहुत आसान उपाय है। आप पहले तो टेम्परेली आप ये कर सकते हैं कि अमृत धारा मैंने बनाया है। आप वीडियो देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाकर, या फिर मैं इंडी स्क्रीन में दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन भी चेक कर सकते हैं। तो अमृत धारा को यहाँ पर आपको लगाना है, नाक पे यहाँ पे लगाना है, इधर इधर भी लगा सकते हैं। तो ये टेम्परेरी सॉल्यूशन है। ठीक है, तुरंत बंद नाक आपके खुल जाएंगे, आपको आराम मिल जाएगा। ठीक, लेकिन परमानेंटली ठीक करना है तो एलर्जी भी ठीक होती है। बहुत लोगों का तो ये धारणा हो गया कि एलर्जी ठीक कभी नहीं होती, इसका भी दवा लेते रहो और चलते रहो। एक समय आएगा कि ये यहाँ पर जो अंदर साइनस के जो ये नाक बंद हो जाती है, और डॉक्टर बताते हैं कि हड्डी बढ़ गई है। हड्डी बढ़ गई है तो हड्डी बढ़ गई है तो उसको ऑपरेशन करना पड़ेगा। तो ऐसा कुछ नहीं है, नाक में हड्डी नहीं बढ़ती। हाँ, मेरे हिसाब से, और डॉक्टर विश्वरूप जी भी बताए कि नाक में हड्डी वगैरह नहीं बढ़ती। ठीक है, ये कुछ मसल्स होते हैं जो आप नाक पहनने के वजह से यहाँ पे घर्षण होता है या फिर और भी कुछ होता है, तो उसके वजह से वो सूज जाते हैं, उसमें सूजन आ जाती है, जिनके वजह से आपको सांस लेने में दिक्कत होती है। छेद जो होते हैं नाक के, ये कम हो जाते हैं या फिर बंद हो जाते हैं, इस वजह से सांस लेने में दिक्कत होती है। तो टेम्परेरी सोल्यूशन ये है कि आप अमृत धारा जब ऐसे ऐसे लगाएंगे ना, तो थोड़ा सा फैल जाता है और आपको सांस वांस लेने में आसानी होने लगती है। और एलर्जी ये भी ठीक होती है। आयुर्वेद में, नेचुरोपैथ में हर लाइलाज बीमारी का इलाज है। एलोपैथ में है ही क्या, केवल सोल्यूशन कुछ है नहीं उसमें, सिर्फ कंट्रोल। तो वो तो खैर अलग बात है, उसका बात नहीं करते, आपको ठीक कैसे होना। तो अभी आज हम बताएं आपको खांसी के लिए इसको इस्तेमाल कीजिए, और रात में पीकर इसको सो जाना है, और सुबह तक फिर पानी वगैरह पीना है। आप देखेंगे कि पहले दूसरे खुराक लेंगे ना, पहले दिन जब लेंगे और सुबह उठेंगे ना, तो आपकी खांसी एकदम ना के बराबर रहेगी। ऐसे ही 2-4 दिन कर लिए तो आपको खांसी ठीक हो जाएगी। ये नॉर्मल खांसी के लिए है, मौसम का खांसी के लिए है। ठीक, और बाकी पुरानी खांसी हो और भयानक खांसी हो और एलर्जी भी है, तो उसके लिए दूसरा वीडियो हम बनाएंगे, आप उसको देखिएगा। ये नॉर्मल खांसी के लिए बता रहे हैं। और एक चीज़ डॉक्टर विश्वरूप जी बताते हैं, ये अभी के सीजन में बहुत मिलता है, अभी ठंडियों में बहुत मिलता है, ये आंवला है। आंवला, इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में है और खट्टा भी है। डॉक्टर विश्वरूप जी कई बार बताए हैं, गले में कोई भी प्रॉब्लम हो ना, खांसी गले की प्रॉब्लम में आती है। अगर गले में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप इसको खाएं। आंवला हो गया, संतरा हो गया, पाइनएप्पल हो गया, खट्टे फल, और गर्म पानी में नींबू निचोड़ कर डाल लिया और उसको सिप सिप करके पी लिया। और ये आंवला खाते रहे आप, सुबह शाम 1-2 आंवला खा लिया, तो ये भी खांसी में बहुत अच्छा काम करता है। अभी ठंडी का मौसम है, अभी ठंडी का सीज़न चल रहा है, हमारे घर भर भर के आंवला आ रहे हैं, भर भर के आंवला लेकर आ रहे हैं। और जो खा नहीं पा रहे हैं घर में, उनको आंवला का जूस बना कर दे रहे हैं। और जो खा ले रहे हैं तो अच्छी बात है, खा लें, खाने से ज़्यादा फायदा करेगा, क्योंकि ये आपके सलाइवा के साथ, आपके लार के साथ जाएगा ना, तो ज़्यादा फायदा करेगा। कोई भी चीज़ अगर चबा कर खाएंगे तो उसका बेनिफिट कुछ और होता है,
और उसको जूस बना कर लेंगे तो उसकी बेनिफिट कुछ और होती है। तो ये आपकी खांसी को ख़त्म कर सकता है। ये और भी बीमारियों में काम आता है, पाइल्स भी ठीक कर देता है। हाँ, लेकिन सबके यूज़ अलग अलग हैं, तो सब चीज़ एक ही वीडियो में कवर नहीं हो सकता। तो आपको पार्ट वाइज धीरे धीरे हर वीडियो में पता लगता रहेगा। इसको खाइए और इसको पीजिए, सिप सिप करके पीजिए। हाँ, और स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अंग्रेजी दवा से बच के रहिए। मिलते हैं दूसरे वीडियो में अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक अपने अपनों का ख्याल रखिए। टेक केयर, बाय।